કેમ છો મિત્રો? વાપસ આગે એક બાર ઓર એક કર નયા વિડીયો લેકે લેટ્સ ગો પીકા ચુકા યસ. અરે યાર તુમ લોગ એક એક કે કે ક્યા કમેન્ટ કરતે રહેતે હો ભાઈ, કોન સી ગેમ. મેં ઇન્ટ્રો મેં દે દેતા હું, મેં વહાં પે લિખ ભી દેતા હું ટાઇટલ મેં કોન સી ગેમ હૈ. હર બાર યે કમેન્ટ મત કિયા કરો કોન સી ગેમ હૈ, કોન સી ગેમ હૈ. સબકો પતા હી હૈ કોન સી ગેમ હૈ. પર મેં યહાં પે ક્યું જા રહા હું? યસ, તો આજ હમ કરને વાલે જિમ બેટલ કી મેને ઢૂંઢ લી હૈ. હા, થોડી અંદર બાજુ થી, પર વહાં પે એક ચીજ મુજે દિખી થી, ઓર વો થી એક લેબ વહાં પે થી, ઓર કોઈ વહાં પે પોકીમોન થા જો હા જો કે બેસિકલી સબકો પતા હી વો કોન સા પોકીમોન હૈ. યસ, મ્યુટુ. જ્યાં પર જો મ્યુટુ બનાયા થા ના જિસને, વો યે વો જગા હૈ. તો સોચા બતા દઉં જો કે યહાં પે જબ હમ મ્યુટુ કેચ કરેંગે તબ યહાં વાપસ યહાં પે આયેંગે હમ. ઓર મ્યુટુ કા રિએક્શન દેખના હૈ, વો ક્યા કરેગા યહાં પે આકે. ભાઈ વો બિચારા, ચલો કોઈ ના, જો ભી હો, ચલીએ તો જિમ બેટલ કરતે. કોન સા જિમ હૈ પતા નહીં, આઈ ડોન્ટ હેવ એની ક્લુ. હેલો જી, યો ચેમ્પ ઇન ધ મેકિંગ, ધીસ જિમ ઇઝ હિયર વી ગો. ફર્સ્ટ ક્વેશ્ચન હે, અરે ભાઈ એ ક્યાં વાત હોઈ ભાઈ? અરે ભાઈ વો સ્ટેચ્યુ મેં ભી વો મુછે હૈ ઇસકી. ભાઈ સાહેબ ક્યા વાત હૈ. વેઇટ, મિસ્ટર બ્લેન કોણ? અચ્છા તો યે હી હૈ ભાગ કે આયો ચશ્મા બુઢ્ઢા. એ બુઢ્ઢા તો વહી નહીં હૈ ભાઈ, જો વો ફાયર ટાઈપ જીમ હૈ, જો ચારિઝાર્ડ ઓર મેગમાર કી બેટલ હોતી હૈ, વહી નહીં હૈ. યા ફિર મેં ગલત સોચ રહા હું? આઈ થિંક તો વહી હૈ, મેરે કો જહાં તક લગતા હૈ. ઇટ્સ નોટ યોર ટર્ન યેટ બ્લેર. ઓ ધેટ્સ રાઈટ, વો ચલા ગયા ભાઈ. અરે ધ ઓલ્ડ મેન, યુ જસ્ટ સો દેર વોઝ ધ જીમ લીડર બ્લેર. ઓકે, હી ઇઝ અ ફાયર ટાઈપ પોકીમોન પ્રો. ઓકે, તો ફાયર ટાઈપ જીમ હૈ યહાં પે. યુ ડીડ વેલ ફાઇન્ડિંગ ધ સિક્રેટ કી ટુ ગેટ ઇન હિયર, સો આઈ થિંક યુ આર રેડી ટુ ટેક ઓન ધીસ જીમ. એઝ યુ માઇટ હેવ અ ગેસ્ડ, યુ વિલ હેવ ટુ ટેક ઓન અ ક્વિઝ એટ ધીસ જીમ એઝ વેલ એઝ બેટલ્સ. તો મેં ક્વિઝ કરના હૈ, ટ્રાય ટુ હેવ અ ગુડ ટાઈમ. ઓકે, પહેલે તો મેં જરા પોકીમોન સેટ કર લું. હે તો એ વૈસે તો પિકાચુ ભી કરી લેગા, પણ પિકાચુ થોડા ઓવર પાવર હૈ ભાઈ, ઉસકે લેવલ જ્યાદા હમારા દૂસરા પોકીમોન્સ કો કોઈ ચાન્સ હી નહીં મિલતા. હા, શાયદ યે સબ ભી બેટલ કરેંગે ના, જો યહાં પે બેઠે હૈ વો સબ ભી. તો ક્યા કરે હમ? નહીં, લેવલ્સ કા પતા ચલેગા અગર કરે તો. ચલો છોડો ના, વૈસે જી જાતે. અભી હમે કરના હૈ પઝલ સોલ્વ, ક્વિઝ હૈ. તો એ પ્રશ્ન પૂછેગા ઓર હમે ઇસકે આન્સર્સ દેને હૈ. ચલો દેખતે હૈ, વોટ ડુ યુ સે, રેડી ટુ સ્ટાર્ટ? યસ, બેઝિકલી પોકીમોન્સ કે બારે મેં એક ક્વેશ્ચન જો કે, ઓર હમ તો માસ્ટર હૈ પોકીમોન કે, પૂછો હી મત, બહોત બડે. નો નીડ ટુ બી સાઈ, દેન સ્ટેપ રાઈટ અપ. ચલો ભાઈ, મેં બહોત બડા પ્લેયર હું, તુજે પતા નહીં હૈ. બ્લેન, બ્લેની નામ થા ના. હિયર વી ગો, ધીસ ઇઝ ધ સિનેબર આઈસલેન્ડ જીમ પોકીમોન ક્વિઝ, લેટ્સ ગો. તાલિયા તો બજાવે યાર, કોઈ ઇતને સારા પબ્લિક બેઠે યાર, કોઈ તાલિયા નહીં બજા રહા યા યાર. ચેલેન્જર્સ ગેટ આન્સર્ડ ફાઈવ ક્વેશ્ચન્સ દેટ દે હેવ ટુ આન્સર, ગેટ વન રાઈટ એન્ડ યુ ગેટ અ બ્લેર ડોલ, ગેટ અ ક્વેશ્ચન રોંગ એન્ડ યુ હેવ ટુ બેટલ વન ઓફ માય સ્ટુડન્ટ્સ હિયર. ઓકે, તો એસે બેટલ હોગી, બટ ઇફ યુ મેનેજ ટુ બીટ ધેમ દેન ડોન્ટ વરી, યુ સ્ટીલ ગેટ અ બ્લેર ડોલ. થિંક યુ કેન કલેક્ટ ફાઈવ બ્લેર ડોલ્સ. ઓકે, તો આઈ થિંક બેટલ્સ તો અમારે હોગી નહીં, ક્યુ કે ક્વિઝ મેં હમ ફાડી દેંગે, કોઈ બડી બાત નહીં હૈ. હિયર વી ગો, ધ ફર્સ્ટ ક્વેશ્ચન, ક્વિઝ ટાઈમ. વિચ ઓફ ધીસ ઇઝ ધ સ્પીડ ફાયર પોકીમોન? મેગમાર, રાઉલેટ. વાહ, પહેલે ક્વેશ્ચન મેરે લગ ગયા. સ્પ્લિટ ફાયર મેગમાર, ધ ચેલેન્જ આઈ ગિવન ઇઝ રિસ્પોન્સ એન્ડ ધીસ ફાયર જજમેન્ટ ઇઝ, યુ આર એબ્સોલ્યુટલી કરેક્ટ. યસ યસ, પિકાચુ કેટલે ખુશ હો રહે ભાઈ મુખ ખોલ કે.
वाओ, ये तो हमारा बड़ी ही ना। कांग्रेचुलेशन, यू वी वॉन अ ब्लेयर डॉल। ओ तो ये ब्लेयर डॉल है। ऑलराइट, लेट्स मूव ऑन द सेकंड क्वेश्चन। ओके तो क्या हम सेकंड, अरे पिकाचू भाई, तुम पिकाचू का एक्सप्रेशन देखो भाई। ये बंदा रेडी है, तू आने दे, मैं देखता हूँ। अबे साले जवाब तो मैं दे रहा हूँ, तू क्या ऐसा एक्सप्रेशन दे रहा है, इसको देने चाहिए। हाउ मेनी जिम बैजेस सर्टिफाइड बाई द पोकेमोन लीग आर देर? 7-8। आसान है भाई, 8 बैच होने चाहिए अगर तुम्हें लीग में जाना है तो। द चैलेंजर हैज गिवन हिज रिस्पॉन्स, यू आर एक्चुअली करेक्ट। लेट्स गो, आसान था। मेरे को यार देख, पिकाचू को देख के मजा आ रहा है। यू वी गोना ब्लड होल, ओके दूसरा था आसान था। वी आर नॉट डन येट द सेकंड क्वेश्चन, होल्ड ऑन मिस्टर ब्लेयर, दिस इज द थर्ड क्वेश्चन। भाई मिस्टर ब्लेयर क्या कर रहे हो यार तुम। द थर्ड क्वेश्चन, क्विज टाइम। अ स्टील टाइप मूव यूज्ड टू यूज ऑन अ फायर टाइप पोकेमॉन विल बी नॉट इफेक्टिव, क्योंकि अगर फायर टाइप मूव स्टील टाइप को लगा तो इफेक्टिव होगा, स्टील टाइप मूव फायर टाइप के सामने नॉट इफेक्टिव होगा। ओके एब्सोल्युटली करेक्ट, लेट्स गो हमारा थर्ड क्वेश्चन। अरे मास्टर है भाई ऐसे ना थोड़ी। ऑन द फोर्थ क्वेश्चन, ऐसे ना थोड़ी यहाँ पे पहुंचे हम। ट्रू और फॉल्स, TM20 कंटेन द मूव टॉम स्टोनी। भाई पहली बात तो ये TM ये गलत है और ऐसा कोई मूव ही नहीं है टॉम स्टोनी, इट्स फॉल्स। जहाँ तक मैंने गेम खेली है, मैंने जो TMs देखे है, जहाँ तक मैंने सब कुछ देखा है, ये आता ही नहीं है, तो इट्स फॉल्स। एक्चुअली लिखा रख, लेट्स गो, क्योंकि ऐसा कोई TM, अगर दूसरा कोई TM का नाम देता, अगर कोई दूसरा TM है फायर ब्लास्ट वगैरह वगैरह ऐसा कुछ नाम देता तो अब भी मैं कुछ ऐसा सोचता कि चलो भाई हो सकता है। लेट्स गो लास्ट क्वेश्चन। इट सीम्स अवर चैलेंजर हैज कलेक्टेड 4 ब्लेयर डॉल्स, इट्स टाइम फॉर द लास्ट क्वेश्चन, गिव इट योर ऑल, लेट्स गो। लास्ट है तो थोड़ा तो मुश्किल होगा। चैलेंजर अमित, टेल मी हु आर यू अबाउट टू बैटल? ब्लेन द सिनेवर आइसलैंड जिम लीडर, फायर टाइप पोकेमॉन प्रो, होथेड क्विज मास्टर, 1000 अ मस्टेज ओल्ड मैन एंड ओल्ड गाय इन सनग्लासेस। अरे भाई साहब, साले ये सब तो तू ही है, ये सब तो तेरे बारे में ही है। पर पहली बार हम इसमें लॉजिक लगाएंगे, ब्लेयर तू है, ब्लेयर एक तो तू है ट्रेनर, उसके बाद तू बना जिम लीडर, उसके बाद तू बना फायर टाइप पोकेमॉन प्रो, उसके बाद तेरा जो भी ये नाम है वो सभी, तो बेसिकली हम कोई जिम लीडर या इससे बैटल नहीं करेंगे, हम बैटल करेंगे तेरे से, क्योंकि तू है तभी जिम लीडर है। एब्सोल्युटली वन, इफ एम आई नॉट रॉन्ग, द चैलेंजर इज गिवन हिज रिस्पॉन्स। लेट्स गो, लेट्स गो बॉयज, लेट्स गो, लेट्स गो, वी आर डन। लेट्स गो, पिकाचू की गलती बदली हो रही भाई, क्या ही एक्सप्रेशन दे रहा है हमारा बिडू। यू हैव ऑब्टेन 5 ब्लेन डॉल्स विच मीन्स इट्स टाइम फॉर अवर बैटल। आई एम ब्लेन द रेड हॉट जिम लीडर हियर, माई फेरे पोकेमोन आर ऑल अराउंड द रेडी विथ इंटेंस हीट द इनक्रेडिबल योर चैलेंजेस। अरे यार मैंने ब्लास्टोइज को सर्फ तो सिखाई ही नहीं। होप यू बॉट सम बर्न हिल्स, नहीं मैं नहीं लिया। पर क्या मुझे इसकी ज़रूरत पड़ेगी, और मुझे पता भी नहीं इसका लेवल्स क्या है भाई इसके पोकेमॉन्स का। मैगमार, पहले ही मैगमार, तेरा एस पोकेमॉन नहीं है मैगमार, मेरे को लगा लास्ट में आएगा। 47 लेवल है भाई, ओ मैं तो क्या ही सोच रहा था, मुझे लगा भाई थोड़ा 55, 56, 57 ऐसा लेवल अप होगा। कोई ना, ब्लास्टोइज देख लेगा। 47 है तो कोई सी बात नहीं है, किस मूव में तो गया है इसका। यस आर्कनाइन, कीप बैटलिंग भाई, मगर क्विज में मजा आया। 48 लेवल, ओके तब भी देख ही लेगा ब्लास्टू। नाइस वन ब्लास्टू,
आई थिंक मेरे को लगता है ये जिम बैटल बहुत ही रेपिडेस इजी होगा, बहुत ही इजी होगा। अगर इसके सारे पोकेमोन हमारे वन हिट में ही चले जाएंगे उसके, तब तो भाई क्या ही करूँ, ये जिम लीडर बनने के लायक नहीं है। पहले तीन पोकेमोन हमारे वन ही हिट में सबको हमने डिफीट कर दिया भाई। नाइनटेल्स, ओ भाई नाइनटेल्स भाई क्या दिखती है ये, हमें वल्पिक्स नहीं मिला वरना मैं पकड़ता। लेट्स गो, ये भी वन हिट नहीं, चलो इसकी एक पोकेमोन तो ऐसी निकली कि बचा फायर ब्लास्ट। अरे मेरे को देना फायर ब्लास्ट चाहिए मेरे को, पर ये ऐसा कोई मूव तो देगा नहीं। लेट्स गो लेट्स गो, तब भी आसानी था भाई जिम बैटल, सबसे इजीएस्ट जिम बैटल। लेवल अप देखे तो और लेवल डाउन देखे तो सबसे स्टार्टिंग करे तो हम मिस्टी और ब्रोक की भी इजीएस्ट बैटल होती है। लेट्स गो, ये लो भाई, ये तो खत्म, चालू होने से पहले ही खत्म हो गया। यू हैव अंडर वोल्केनो बैच, लेट्स गो पिकाचू, लेट्स गो बड़ी, ये लो वोल्केनो बैच TM2 फायर ब्लास्ट, लेट्स गो, फायर ब्लास्ट भी मिल गया भाई साहब, इसको तो अभी मैं दूंगा ना भी चारिज़र्ड को। और ये बहुत आसान था, कुछ ज्यादा ही आसान था भाई। अरे लल्लू भाई कितने दिनों से दिखा नहीं भाई, मैं भी सोचूं ये बेचारा कहाँ किधर गया, कहाँ गया, कैसा है कैसा नहीं है। हाँ सो दिस इज वेर यू वेर, आई थॉट यू माइट हैव मेड योर वे टू सिनेबर आइसलैंड बाई नाउ, डिड यू बीट ब्लेयर, रियली कंग्रेचुलेशंस, यू नीड टू हैव एट जिम बैजेस टू गेट इन टू द पोकेमॉन लीग राइट, आई वी गॉट 7 ऑलरेडी विच मीन्स दैट द ओनली वन लेफ्ट इज या It must be the gym in Viridian City, right? It was closed up last time I checked out. हाँ वो जियोवानी अब तो आ चुका होगा शायद। Have you been in the Viridian City gym yet? You have not, right? I guess I'll try stopping by Viridian City one more time. Okay, let's go. तो last gym हमारा, क्या वो भी हम खत्म कर ले? मगर उसके लिए भी वहाँ पे जाना तो पड़ेगा ना भाई, कैसे खत्म कर ले? भाई मैंने सोचा हमारे पास ये जो फॉसिल पोकेमोन है कबूतर, ये मैं नहीं रखने वाला, पूछो क्यों, ये रॉक टाइप तो है मगर साथ में वाटर टाइप भी है, तो ड्यूअल टाइप है ना, तो इसके लिए एडवांटेज है उसका। तो मैं क्या करूँगा, मैं अभी रखने वाला हूँ रायहॉर्न, क्या है रायहॉर्न का सैंड अटैक टेल, इसका लेवल अप तो आई थिंक हो जाएगा ग्राउंड रॉक। सो यस अभी हम रायहॉर्न को रखेंगे और इसका लेवल अप तो वैसे भी हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसकी। आ जाओ भाई रायहॉर्न, अभी तो बनने वाला है हमारा बेस्ट पोकेमॉन आई थिंक सो। और रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, पहले जरा टीएम में जाके फायर ब्लास्ट देखे 110 है और किधर गया 4000, साले अच्छे मूव सीख ले तू जिंदगी में। फ्लेम थ्रोवर ड्रैगन राइज सिस्मिक टू स्विंग अटैक, विंग अटैक निकल नहीं सकता, सिस्मिक टू फाइटिंग टाइप पोकेमोन है हमारे पास, निकालो और फायर ब्लास्ट लगाओ। स्लज बॉम 90 है और ये सीख सकता है, मगर ये कोई नहीं सीख सकता भाई, ये मूव भी बढ़िया है। वेयर इज सर्फ 90 100, ब्लास्टर्स को सिखाते हैं, ब्लास्टर्स के पास क्या है, आइस बीम है, डार्क पल्स है, ये क्या है 80 है,
और हमारा सर्फ का 90 है। सो उसका द यूजर फूड्स बॉइलिंग हॉट वाटर एट इस टारगेट, दिस मे ऑल्सो लीव द टारगेट विथ अ बर्न। भाई ये भी एक एडवांटेज है कि वो सामने वाले को बर्न भी कर सकता है, तो मैं नहीं निकल रहा अभी के लिए। ओके लेट्स गो, तो हमारा नेक्स्ट जिम के बाद नहीं बैटल की ओर निकलते हैं। हाँ भाई, तो भाई मैं कहता हूँ, जब मैं की ढूंढ रहा था ना भाई, तब मेरे को मिला एक साइनी ग्रीमर, पर मेरे से गलती हो गई, मैं उसे पकड़ नहीं पाया। और मिला था डिटो, डिटो भी है, डिटो को तो मैंने पकड़ लिया था, पर डिटो इतना कुछ खास लगता नहीं है भाई। स्लो ब्रो, यो ब्रो, हाउ आर यू ब्रो। अरे यार डिसेबल मत कर भाई, एक मूव तो लगेगा यार। डिसेबल ही कर दिया, डिसेबल कर दिया। मेगा वंश मारो, रियली रेस्ट पे। अबे इसका तो डिसेबल कर दिया, तो मैं क्या करूं, पिकाचु को ही जरूरत है अभी तो। तू सोता रह गया और मार के चला गया, ये देख, ये देख, ये देख, तू सोता रह गया और मैं मार के चला गया। लेट्स गो। इन सबसे बैटल करके भी क्या करूंगा मैं, एचपी भी ऐसे अच्छी खासी कोई मिल नहीं रही। वाटर स्टोन, एचपी अच्छी खासी मिलती तब भी मैं बैटल कर लेता। हम अगर बैटल्स करनी चाहिए, मगर इससे अच्छा मैं रिकमेंड करूंगा पोकेमॉन्स पकड़ो, जितने हो सके उतने पकड़ो। यहाँ पे ट्रेनर है, इससे मैं करूंगा, इससे पुन करेगा, रखने दो इसको आगे, रखने दो। क्योंकि अच्छे खासे मूव्स देती है भाई ये ट्रेनर्स। माचोक और क्या हमारे पास फ्लाइंग टेक मूव है, नहीं है। आइस पंच शायद तो लगना चाहिए, नॉट इफेक्टिव। लेट्स गो फ्रोजन, नाइस वन, ब्रिक ब्रिक। भाई तो फ्रोजन हो गया था ना, ये क्या बात हुई। जिंक्स, मैंने सारी जेट तो इसके लिए निकाला क्योंकि मेरे को फायर ब्लास्ट देखना था। ओ भाई साहब, अरे भाई साहब, ओपी अटैक था वे,
Genghis Khan. Genghis Khan. रुक जाओ, मेरे को ब्लास्टोइज को निकलना था। तो ना ये भी रोकी है ना, रोक टाइप ही है शायद, नॉर्मल टाइप है। यार इसके भी कुछ मूव खास नहीं है। मैं तो पूरा जम ही गया। अरे नाइस, ये साला अटैक बढ़िया है, इसे कंफ्यूज कर देता है। लेट्स गो, इसलिए मैंने अटैक को निकाला नहीं भाई, बंद कर देता है सामने वाले को। रॉक थ्रो, चल रख ही लेते हैं। आइस पंच वो तो था मेरे पास। हाई प्रपोर्शन, लेट्स गो। पिजियोटोस, क्या हाल चाल है? इसके बाद भी मेरे को साइनी हंटिंग करनी है। साइनी पहले टाउन पहुंच गए भाई। अरे भाई साहब, जरा प्रोफेसर से तो मिले हम जरा। हेलो प्रोफेसर जी, क्या हाल चाल? गुड टू सी यू, एंड हाउ इज योर पोकेडेक्स? कमिंग अलोंग हियर, लेट मी टेक अ लुक। योर करंट प्रोडक्ट ऑन पोकेडेक्स इज 134 Pokemon seen and 76 Pokemon caught. And Professor's judgment is very good. You can find water type Pokemon in rivers and the ocean. So you see scheme if you want to catch them. अच्छा हाँ, वो तो पता है ना। अच्छा तो मैंने water type इतने नहीं पकड़े जितना प्रोफेसर बोल रहा है। नाइस, अभी जरा हमारे मॉम से भी मिल लेते हैं भाई। वो भी क्या बोले, ए मम्मी वाई लुक एट यू, हैं अमित, आई थिंक यू नीड अ लिटिल रेस्ट। ओके नाउ दैट्स मच बेटर, यू एंड योर पोकेमॉन लुक फुल्ली ऑफ एनर्जी। बस यही कहना था मम्मी यार, इतने टाइम बाद मैं घर पे आया और मैं यहाँ पे आपसे मिलने आया और आपने सिर्फ हील कर दिया। छे यार मम्मी, आपसे ये उम्मीद नहीं थी, खैर जाने दो। तो गाइस चलिए, हमारा एक और सिर्फ लास्ट जिम बैटल बचा है और वो करेंगे हम कल। यस, आज का एपिसोड यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं कल को। तब तक के लिए अगर आप नए हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर ठक दीजिए। यस चलिए मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।